नमस्ते। आज की कहानी का नाम है तेनालीराम और महाराज की खांसी। सर्दियों का मौसम शुरू हो गया था। विजयनगर के महाराज यानी कि राजा कृष्णदेव राय को सर्दी खांसी हो गई थी। वैद्य जी ने उन्हें औषधि दी और अचार, दही, खट्टे पदार्थ खाने को मना कर दिया, किंतु महाराज को तो यही सब खाना ज़्यादा पसंद था। सो उन्होंने औषधि तो ली मगर खट्टा खाना, दही खाना जारी रखा। एक सप्ताह में भी जब महाराज की खांसी ठीक नहीं हुई तब वैद्य जी ने तेनालीराम से सहायता मांगी। तेनालीराम ने महाराज से जाकर कहा, आपकी खांसी से आपको 3 लाभ होंगे। महाराज चौंके और पूछा, भला खांसने से भी क्या लाभ हो सकते हैं? तेनालीराम ने कहा, हाँ महाराज, पहला ये कि राजमहल में कभी चोरी नहीं होगी। दूसरा, आपको कभी कोई कुत्ता नहीं काटेगा। तीसरा, आपको बूढ़े होने का भय नहीं रहेगा। महाराज चौंके और पूछे, ठीक से समझाओ। तेनालीराम ने कहा, आप यूं ही खट्टी चीज़ें और दही खाते रहेंगे तो खांसी तो कभी ठीक होगी नहीं। आपकी खांसी की आवाज़ सुनकर चोर राजमहल में घुसने से डरेंगे तो चोरी कभी होगी नहीं। दूसरा, खांसी से आपका स्वास्थ्य लगातार गिरता जाएगा, आप कमज़ोर हो जाएंगे तो चलने के लिए लाठी की आवश्यकता होगी। जब कुत्ता आपको लाठी के साथ देखेगा तो वह डर के मारे आपके पास नहीं रहेगा, आएगा और दूर ही रहेगा। और तीसरा, आप हमेशा बीमार रहेंगे तो जल्दी मर जाएंगे और कभी बूढ़े होंगे ही नहीं, तो बुढ़ापे का डर ही नहीं रहेगा। महाराज ये सुनकर अवाक रह गए। इस तरह तेनालीराम के टेढ़े तरीके से समझाने का महाराज पर गहरा असर पड़ा और उन्होंने दही तथा खट्टे पदार्थ खाने बंद कर दिए और सही समय पर औषधि लेनी शुरू कर दी। कुछ ही दिनों में वे पूरी तरह स्वस्थ हो गए। इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है, पहली कि रोगों को ज़्यादा बढ़ने नहीं देना चाहिए, शुरुआत में ही रोग का नाश कर देना चाहिए। दूसरी शिक्षा, कोई यदि व्यंग बात में भी हमारे भले की ही कहे तो उस बात का बुरा न मानकर उसे समझें और ठीक से जीवन में काम में लाएं। धन्यवाद। चैनल सब्सक्राइब जरूर करें। आपका मित्र रवि भरतिया।